सर्दी में या गर्मी में, सुख हो या दुख, जो एक जैसा ही रहता हो, शांत। मान हो या अपमान, जो दोनों में एक भाव से रहता हो, ऐसे पुरुष को श्री कृष्ण आधीन कहते हैं, मतलब कि इंडिपेंडेंट। ऐसे स्वाधीन पुरुष में ही सच्चा ज्ञान हो सकता है। अगर बाहरी चीज़ों से तुम्हारा स्वभाव बदलता रहता है तो तुम डिपेंडेंट हो गए। जब हम अपने आप पर नियंत्रण पा लेते हैं तो सब कुछ हमारे अंदर ही होता है और वही सच्ची आज़ादी होती है। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग गुलाम ही रह जाते हैं।